सूखी खांसी तभी आता है जब आपका ब्रोंकल चैनल में कुछ फंसा रहता है या ब्रोंकल सिस्टम में। ये दो प्रमुख चीज़ इसमें देखा जाता है। मौसम बदलते वक्त तो सूखी खांसी का प्रकोप दिखाई पड़ता है। अब उन्हीं लोगों का जिनका ब्रोंकल रेजिस्टेंट पावर या इम्यूनिटी कम है, और ऐसे देखा जाए तो जो क्रॉनिक साइनोसाइटिस के केस हैं और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के केस हैं, इनको मौसम बदलने पर ये सूखी खांसी का प्रभाव होता है। सर, डस्ट से भी इसका कुछ कनेक्शन है? जो पॉल्यूशन और डस्ट इस समय है। हाँ, पॉल्यूशन और डस्ट ये अधिकतर देखा जाता है कि जो साइनोसाइटिस के पेशेंट हैं वो डस्ट एलर्जी होगा, स्मोक एलर्जी होगा। ऐसे लोगों का साइनोसाइटिस जो कॉमन बीमारी आज के दिन में है, वैसे पेशेंटों को ये डस्ट एलर्जी की शिकायत होती है। सर, क्या क्या सिम्टम है कि आदमी पहचान सकता है कि मुझे ड्राई कफ है, सूखी खांसी है? क्योंकि कफ कई तरीके के, गीला बलगम होता है जो आदमी हमेशा खाता है, थूक देता है, और फिर ये जो ड्राई कफ है इसमें लगातार खांसता रहता है। लगातार कहे तो 1 मिनट 2 मिनट तक लगातार वो खांसता रहता है, जिस वजह से उसको अंदर भी जैसे घाव टाइप का भी बन जाता है। खांसी का मूल कारण है कि आपके ब्रोंकल चैनल में कोई बाधा आ रही है, तो उससे खांसी आती है। वो अगर नहीं निकल पा रहा है, बलगम ढीला नहीं हो पा रहा है और ब्रोंकाई के चैनल में फंसा हुआ है, तो सूखी खांसी का आभास जरूर होगा। सर, तो ऐसे कह सकते हैं कि जो ब्रोंकाइटिस है, जो ब्रोंकल चैनल बोल रहे हैं, वो स्वेल हो जाता है। स्वेलिंग की वजह से जो अपना रिस्पिरेटरी को प्रॉपर तरीके से ब्रोंकल जो होता है सीने का है। हाँ। साथ साथ मैंने कहा जो सर के नीचे साइनोवियल पाउच है, हाँ। उसमें अगर साइनोसाइटिस का प्रॉब्लम है, इन्फ्लामेशन है, बलगम इकट्ठा है, तो ऐसे लोगों को संभावना ज़्यादा होती है। सर, घरेलू नुस्खे की बात करें तो क्या घरेलू नुस्खे लोग अपना सकते हैं? जैसे जिनको ड्राई कफ हो गया है तो वो उसको थोड़ा कंट्रोल कर सके, या फिर क्या ऐसी दवा अवेलेबल है जो वो ले सकते हैं? देखिए, दवा का प्रयोग के पहले आप प्राकृतिक उपाय से स्वस्थ बनने के प्रयास करेंगे तो ज़्यादा लाभप्रद होगा। जो दादी माँ वाली फार्मूला है, तुलसी पत्ता, काली मिर्च और शहद सुबह शाम अगर सेवन करते रहते रेगुलर, तो आपको ब्रोंकल रेजिस्टेंट पावर बढ़ जाएगा और रेस्पिरेटरी चैनल भी साफ रहेगा। तो ऐसे उसमें ये तो आपके उस पर आता है कि प्राकृतिक उपाय, और ये सबसे बेस्ट है। इसके बाद अगर नहीं होता है तब डॉक्टर से कंसल्ट करके ड्राई कफ की दवाएं प्रेस्क्राइब किया जाता है। अब कोई भी सिस्टम अपने अलग अलग रूप से, और ये जो एक इन्हेलर वाला सिस्टम है वो क्या होता है, ब्रोंकोडायलेटर फंक्शन उसका है। वो फैला देता है, जहाँ सकरा है उसको फैला दिया, तो वो इन्हेलर लेने से टेम्पररी रिलीफ मिलता है। तो सर, ये बताइए कि जो ड्राई कफ होता है, जैसे कि अगर पेशेंट, मेरा एक्सपीरियंस है कि अगर जैसे ड्राई कफ है तो आप अगर खांस रहे हैं तो ऐसा लगता है कि आपके गले में कुछ फंस गया है, और आप कितनी भी कोशिश करिए वो नहीं निकलता, तो एट द टाइम उसको रिलीफ नहीं मिलता है। भाई देखिए, ऐसा है कि ऐसी कोई बात नहीं। जो केस अगर क्रॉनिक ज़्यादा पुराना है तो ऐसे पेशेंट अधिकतर चेंज ऑफ वेदर में जो टेम्परेचर की डिफरेंसेस आती हैं उसमें ये प्रभावशाली होता है। और जो कह रहे हैं फंसा हुआ है, तो मैंने तो पहले ही उसको क्लियर कर दिया
ये बलगम अगर फंसा हुआ है, इसीलिए जो पुरानी सिस्टम चली आ रही है घरेलू नुस्खा, उसका प्रयोग किया जाए। साथ साथ जो ये योग क्रिया में जो प्राणायाम पार्ट है, प्राणायाम सेक्शन है, उसमें जो अगर प्राणायाम करें जिसमें अनुलोम विलोम का है, नासिको प्राणायाम और ये सब चीज़ें जो है जो करते हैं। और एक ख्याल रखिएगा, किसी को अगर टॉन्सिलाइटिस फेरेंजाइटिस की शिकायत है तो इनको यही बदलते मुहूर्त में इनके बढ़ जाता है, परेशान होते। इसीलिए डॉक्टर पेशेंट से कहता है खट्टी ठंडी चीज़ों से बचाव करिए। और ये जो गरारा सिस्टम है, हाँ, गार्गल करने का, ये कंटिन्यू रखिए तो अपने आप ठीक सर है। बात करें प्रिकॉशन की तो गार्गल करना, गर्म पानी पीना और फ्रेश खाना खाना। गर्म पानी पीना देखिए अच्छी बात है, लेकिन कोई चीज़ को ज़्यादा नहीं करना चाहिए। रेगुलर करते करते क्या होगा कि आपकी जो ब्रोंकाई है, ब्रोंकल चैनल, टोटल रेस्पिरेटरी सिस्टम आपके नेचुरल रेजिस्टेंट पावर खो देता है, इम्यूनिटी खोने लगता है। इसीलिए कोई भी चीज़ को, ऐसी चीज़ों को एक्सटर्नल वो नहीं करना चाहिए। जब बाकायदे जो मैंने पहले ही कहा, तुलसी पत्ता, काली मिर्च और काढ़ा पीना और ये सब चीज़